हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज आप लोगों को कुछ इजी ट्रिक्स बताता हूँ ड्राइंग करने के। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखो, मैंने एक 2 लिखा 1 टाइम, सेकेंड टाइम ये बड़ बनाने का ट्रिक है। फिर ऐसे मेरे कुछ व्यूवर्स में से इन लोगों को ये ट्रिक पता ही होगी। आप चाहे तो इसे इस साइड का भी बना सकते हैं। तो अच्छा लगे तो लाइक करना। वैसे क्या बनाना